नमस्कार दोस्तों, यह है लुका आयुर्वेदा। ठंड का मौसम आ गया है और इसके साथ ही खांसी और जुकाम की समस्या भी शुरू हो जाती है, लेकिन चिंता की बात नहीं है। आज मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे घरेलू उपाय और आयुर्वेदिक औषधियां जो खांसी और जुकाम में बेहद असरदार हैं। साथ ही बच्चों, प्रेग्नेंट महिलाओं और बुजुर्गों के लिए क्या विशेष ध्यान रखना चाहिए, ये भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रसोई में खांसी और जुकाम का इलाज। दोस्तों, हमारी रसोई एक ऐसी जगह है जहां हमें हर बीमारी का समाधान मिल जाता है। खांसी और जुकाम के लिए आप ये घरेलू औषधियां ट्राई कर सकते हैं। सबसे पहले 1 चम्मच ताज़ा अदरक का रस निकालें। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं। इसे दिन में 2 से 3 बार लें। यह गले की खराश को दूर करता है और बलगम को साफ करता है। दूसरा उपाय है हल्दी वाला दूध। इसके लिए 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी डालें। इसे रात में सोने से पहले पिएं। यह शरीर को अंदर से गर्म करता है और इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तीसरा उपाय है तुलसी का काढ़ा। 5 से 6 तुलसी की पत्तियां लें। इसमें 1 चुटकी दालचीनी और 1 चम्मच शहद डालें। इन्हें 1 कप पानी में उबाल लें और दिन में 2 बार पिएं। अगला उपाय है लौंग और काली मिर्च का पाउडर। 2 लौंग और 5 काली मिर्च को पीसकर इसका पाउडर बना लें। इसे आधा चम्मच शहद के साथ लें। यह खांसी और बलगम में बहुत असरदार है। अब बात करते हैं आयुर्वेदिक चूर्ण और औषधियों की। यह खांसी और जुकाम के इलाज में बेहद प्रभावी हैं। 1 भाग मुलेठी, 1 भाग सौंठ और 1 भाग बासा के पत्तों का पाउडर लें। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, 1 भाग मुलेठी, 1 भाग सौंठ और 1 भाग बासा के पत्तों का पाउडर बना लें। इन्हें मिलाकर सुबह और शाम आधा चम्मच गर्म पानी से ले लें। आपको बहुत आराम मिलेगा। अगले उपाय में 1 भाग पीपली लें, 1 भाग काली मिर्च लें और 1 भाग अदरक पाउडर लें। इन्हें मिक्स कर लो और इसे शहद के साथ लो। यह नाक की रुकावट को साफ करता है। आप त्रिकुट चूर्ण का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए सौंठ, काली मिर्च और पीपली को समान मात्रा में लेकर मिला लें और यह आपकी बन गई त्रिकुट चूर्ण। यह खांसी और जुकाम दोनों में असरदार है। आयुर्वेदिक अन्य उपायों में अड़ू तेल आता है, जिसको नस्य यानी नाक में डालना है। आपको जुकाम में आराम मिलेगा। आप सीतोपलादी चूर्ण या कफोलिन सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी आपको आराम देगा। यदि आप घर पर औषधियाँ नहीं बना पा रहे हैं तो रेडीमेड दवाएं भी एक अच्छा विकल्प हैं। खांसी के लिए आप हिमालय कफ सिरप या डाबर हनी टच सिरप ले सकते हैं। जुकाम के लिए पतंजलि स्वासारी रस या नस्य तेल का उपयोग करें। प्रेगनेंसी में खांसी और जुकाम का समाधान। मेरे प्रियो, प्रेगनेंसी के दौरान खांसी और जुकाम होने पर खास सावधानी बरतनी चाहिए। गर्म पानी पिएं और भाप लें। भाप लेते समय यूकेलिप्टस ऑयल का उपयोग कर सकते हैं। तुलसी और अदरक का हल्का काढ़ा भी फायदेमंद है, लेकिन ध्यान दें किसी भी औषधि का उपयोग डॉक्टर के सलाह के बिना ना करें। बच्चों और बुजुर्गों के लिए विशेष ध्यान। बच्चों और बुजुर्गों को खांसी जुकाम में औषधि की सही मात्रा देना बहुत जरूरी है। बच्चों को सिर्फ 1 से 2 चम्मच काढ़ा बनाकर दें। बुजुर्गों को आधा कप काढ़ा देना पर्याप्त है। चूर्ण की मात्रा भी उनकी उम्र के अनुसार कम रखें। अब बात करते हैं कि खांसी और जुकाम में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। गर्म सूप, संतरा और अमरूद जैसे मौसमी फल खाना बहुत ज़रूरी है। ठंडी चीज़ें जैसे आइसक्रीम, ठंडा पानी और तला भुना भोजन ना खाएं। कैफीन और शराब से बचें। तो दोस्तों, ये थे खांसी और जुकाम से बचने के आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय। अगर आप किसी बीमारी से परेशान हैं और सही आयुर्वेदिक इलाज चाहते हैं तो हमें व्हाट्सएप करें 8068484065। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल
लूका आयुर्वेदा को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई टिप के साथ। धन्यवाद।